أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وإذا مرضت فهو يشفين. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم خمس أعوذ بالله أن تبتلوا خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تبتلوا وذكر فيه ما ظهرت فاحشة في قوم إلا نزل عليهم مرض أو وباء لم تعلموا أنتم ولم تسمعوا أو كما جاء في الحديث. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم كذلك أطعم الطعام وعود المريض وفك الحانية. محترم حاضرین جمعہ، خواتین اسلام، پچھلے جمعے ہم نے ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دیتے ہوئے جو کچھ کہا اس کے چند جملے ہم نے پڑھے تھے، قرآن میں بتائے تھے. اس میں ایک جملہ تھا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار پڑتا ہوں، بیمار ہوتا ہوں، بیمار پڑتا ہوں تو اللہ ہی مجھے شفا دیتا ہے. ہم نے کہا تھا کہ صحت بہت بڑی نعمت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس الصحت والبراء والفراء. اللہ نے انسانوں کو دو بڑی نعمت دی ہے لیکن اس کی قدر نہیں کرتے، ایک تو تندرستی ہے اور دوسری ہے خالی اوقات، کھانا پینا سونا سب سے فارغ ہو کے کتنا وقت بچتا ہے لیکن کھیل کود میں، باتوں میں، بیکار کاموں میں ان کو خرچ کر دیتے ہیں. نیکی کے کام کرتے ہیں، سبحان اللہ پڑھتے ہیں، الحمدللہ پڑھتے ہیں، کتنا فائدہ ہوتا ہے. یہ اللہ کے رسول نے فرمایا صحت بہت بڑی نعمت ہے. یقیناً اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے صحت، لیکن بیماری بھی آتی ہے. انسان صحت مند رہتا ہے، بیماری بھی انسانوں کو آتی ہے، اور یہ بیماری میں کوئی بھی فرق نہیں، بچہ، بوڑھا، مسلمان، غیر مسلم، عورت، مرد، کوئی نہیں، سب بیمار پڑتے ہیں. بہت کم لوگ ہوں گے جو بیمار نہیں پڑتے. بیماری بھی ایک طرح سے اگر دیکھا جائے تو اللہ کی ایک نعمت ہے. بیماری بھی بہت فائدے حاصل ہوتے ہیں بیماری سے. کیسے کیسے فائدے ہوتے ہیں بیماری سے؟ بہت فائدے ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی کے بیمار کی عیادت کو صبح جاتا ہے، 8 بجے 9 بجے کے 70,000 فرشتے اس کے لیے شام تک دعا کرتے. اگر شام میں اگر کوئی آدمی کسی بیمار کی عیادت کرتا ہے، صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. عیادت کا کتنا بڑا فائدہ ہوا. اور فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی کے بیمار پڑے،
और राजी हो जाए, शिकायत ना करे अल्लाह से, अल्लाह का फैसला मानकर उसको कबूल कर ले तो उसके लिए जन्नत है। और किसी हदीस में आया माता मरीदन माता शहीदन, जो आदमी के बीमारी में मरता है वो गया शहादत की मौत मरता है, ऐसे भी एक हदीस में कहा गया। तो बीमारी फ़ायदा भी देने वाली है उन आदमियों के लिए जो कि नमाज रोज़े के पाबंद रहते हैं। बीमारी मैंने कहा सबको आती है, मुसलमानों में जो नेक लोग हैं उनको भी बीमारी आती है, और जो बुरे लोग हैं शराबी कबाबी जानी चोर होंगे लफंगे उनको भी बीमारी आती है। बीमारी सबको आती है। आपको तो याद होगा कि ताउन का वाकया जब उन्हें सुनाया शुरू में, सब सहाबे इकराम फलस्तीन में ताउन प्लेग कितने मरे, बड़े बड़े सहाबा मर गए, मुआज़ इब्न जबल अबू उबैदा इब्न जर्राह कितने बड़े सहाबा सब ख़त्म हो गए ताउन में। एक दिन को 3,000 5,000 10,000 तीन मरतबे ताउन आया फलस्तीन में, चंद सालों में। मालूम यह हुआ कि सब बुरे लोगों को बीमारी नहीं आती, नेक लोगों को अच्छे लोगों को सहाबे कराम को भी बीमारी आती, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बीमारी क्या आती थी, बुखार के मुतल्लिक आता है कि बहुत सख्त बुखार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आया, सहाबा ने छी कर देखा माथा एकदम गर्म, कहा अल्लाह के रसूल आपको तो इतना बुखार है जैसे हम में से दो आदमी का बुखार हो। हाँ जी, अजर भी सवाब भी दोगुना है जी, बीमारी जितनी आती है सवाब भी डबल है, तो सब्र करना चाहिए। ये खातून थी मदीने में, उनका नाम था उम्मे साइब। गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुढ़िया के पास, पूछा खाला क्या बात है, कब कभी है तुम्हारे जिस्म हर रहा है। का अल्हुम्मा ला बारकल्लाह फी बुखार, अल्लाह ये बुखार को बर्बाद करे। कहा ला तसुबिल हुम्मा, बुखार को गाली देते गाली नहीं देना, ये बुखार आने से तुम्हारे कितने गुना माफ़ होते। अल्लाह के रसूल ने कहा बीमारी बुखार वगैरह एक मुसलमान पर आते हैं तो सब उसके गुनाहों का कफ़ारा है। कहा बीमारी को गाली नहीं देना, बीमारी तुम्हारे गुनाहों को धो देती। ऐसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक तो बीमार का हाल है, बीमार को सब्र करना चाहिए। अभी आपको तो मालूम है सब अखबार पढ़ने वाले हैं, अब तीसरी लहर शुरू होने वाले है ओमिक्रॉन के नाम से, यही कोरोना वायरस फिर आने वाला है। हिंदुस्तान में तैयारी होने लगी, हो सकता है कुछ इलाकों में कुछ स्टेट में 15 दिन के लिए स्कूल वगैरह सब बंद कर दें। अभी आज उसका मशवरा हो रहा है कि साहब क्या करें। दो आदमी तो कर्नाटका में मालूम हुआ कि साहब अफ्रीका से साउथ अफ्रीका से आए, उनको यह बीमारी है। ये बीमारी दो मरतबे जो आई उससे कितनी बड़ी है, 5 हिस्सा बड़ी है, 6 हिस्सा बड़ी है। पहले तो बूढ़ों को आई, अब ये जो आता मालूम होता है कि नौजवानों को यह बीमारी आएगी। अजीब व गरीब अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया अवला यरौना अन्नहुम युफ्तनूना फी कुल्ली आमिन मर्रतन औ मर्रतैन थुम्म ला यतूबून वला हुम यतज़क्करून। क्या मक्के वाले ख्याल नहीं करते क्या, हर साल ये क्या दो मरतबे बीमारियाँ परेशानियाँ तकलीफें आती हैं उनके गुनाहों की वजह से, फिर भी तौबा नहीं करते, नसीहत हासिल नहीं करते। वैसा ही हाल हमारा भी है, वो कोरोना आया दोबारा आया, इतने दिन रहा मस्जिदें बंद हो गई, सोशल डिस्टेंस के साथ नमाज पढ़ना, स्कूल बंद हो गए, कॉलेज बंद हो गए, व्यापार बंद हो गए, बसें बंद हो गई, ट्रेनें बंद हो गई, हवाई जहाज़ पूरी दुनिया मुअत्तल हो गई,
दुनिया में काम काज ठप हो गया, कुछ भी नहीं रहा, फिर भी जो ही हटा हमारी पुरानी आदतें शुरू हो गई। शराबी अपने शराब से तौबा नहीं किया, चोर अपनी चोरी से तौबा नहीं किया, बेनमाजी अपने बेनमाजी से तौबा नहीं किया, धोखा देने वाला तौबा नहीं किया, कुछ भी नहीं, जैसे पहले था बिल्कुल वैसे ही हो। एक बात यूँ समझ में आती है, लोग ऐसा करते हैं कि बीमारी गंदगी गलाजत की वजह से आती है। बस्ती में गंदगी गलाजत हो तो बीमारी आती है। इसीलिए अगर किसी मोहल्ले में कालरा आ गया तो आपने देखा होगा ना, फौरन कॉरपोरेशन की तरफ से मोहल्ला झाड़ना, साफ सुथरा करना, छिड़कना, क्या क्या कितना इंतजाम करते हैं। कालरा आ गया, कालरा आ गया, ये नापाकी की वजह से भी ठीक है। गंदगी गलाजत, सड़कों पर पेशाब करना, रास्तों में पाखाना करना, यह सब गंदगी की वजह से भी होता है। लेकिन यूरोप में तो ऐसा नहीं है, यूरोप में कोई पेशाब नहीं करता, रास्ते में कोई गंदगी नहीं करता। कितने ममालिक में, 11 ममालिक में यूरोप के ये बीमारी आ गई, एक हो दो हो पाँच हो दस हो जितने भी हो, इनको क्यों बीमारी आई है? यूँ मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए महाजरीन जो मक्के से हिजरत करके मदीने को आए ना, उनको महाजरीन बोलते। महाजरों सुनो जी, पांच गलत काम, पांच गुनाह है, अगर तुम उनमें मुब्तला हो गए, उनको किए, तो फिर अजाब आएगा अल्लाह का। उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चीज़ गिनाई, जिना बेहयाई, जिस कौम के अंदर भी आती है अजीब व गरीब बीमारियाँ उनको आती हैं, जो तुम सुने भी नहीं और तुम्हारे से पहले को लोग भी सुने नहीं वैसी बीमारी। अब यूरोप में वही तो है, बेहयाई है, गुनाह है, जिना है, शराब है, क्या क्या बुराइयाँ हैं। गंदगी तो नहीं है, लेकिन ये गंदगी है, गुनाहों की गंदगी है, इसलिए स्वभाव भी आता है। तो देखिए कितनी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई है कि साहब तुम जिना में, जिस कौम के अंदर भी जिना का गुनाह आम हो जाएगा, उसमें ऐसी बीमारी आएंगी जिसको तुम भी और तुमसे पहले लोग भी सुने नहीं। एक ज़माने में एड्स एक बीमारी आई थी, आपको याद होगा 50 साल पहले, 40 साल पहले, कितनी दुनिया में क्या क्या हो गया था। इंजेक्शन, एक सुई किसी को दूसरे को इस्तेमाल नहीं करते थे, शेविंग करने वाले ब्लेड उठा के फेंक देते थे, हजाम की दुकान को नहीं जाते थे, कहीं भी कुछ कट गया तो डर जाते थे। कितना हुआ जी, वो गया ये गया, अब उससे बड़ी बीमारी कोरोना की आई, और इस वक्त जो दूसरी तीसरी लहर आई है ओमिक्रोन, ये भी खतरनाक है। अल्लाह ना करे तो बीमारी फैले, ऐसा ना हो कि उसकी वजह से हमारी मस्जिदें फिर बंद हो जाए, जुमा बंद हो जाए, दुकानें बंद हो जाए, और आने जाने की सहूलतें बंद हो जाए। अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह ताला उस मुसीबत से सारी दुनिया को बचाए। तो बीमारी के ताल्लुक से कह रहा था कि बीमारी जो है आती है गुनाह की वजह से भी, और बे एहतियाती की वजह से भी आती है। बे एहतियाती, ज़्यादा खाना, और साहब रात में बैठकर जागते रहना, सोना नहीं, ये सब भी बीमारियाँ बे एहतियाती बोलते हैं उसको। जैसे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए एक मुसलमान को, वैसा ना गुजार के हलाल खाया, हराम खाया, वक्त बर्बाद किया, और साहब दूसरे बहुत सारे गुनाह के काम में मुबतला रहा, उसकी वजह से भी बीमारियाँ आती हैं। तौबा करें तो इससे भी शिफा हासिल हो जाती है। तो बीमारी, मैंने कहा कुछ बीमारियों से इंसान के गुनाह धुल जाते हैं, पाक हो जाता है। ये हदीस में तो यूँ कहा गया कि जब बीमारी आके जाती है तो आदमी कितना साफ हो जाता है, जैसे उसकी माँ ने उसको जना। हज का मुतल्लिक आता है, जो आदमी के हज को गया, हलाल पैसे से सुन्नत के मुताबिक हज किया, फिर वापस आया,
तो कैसा रहता वो, जैसे पहले दिन का बच्चा हो। उसने क्या गुनाह किया? गुनाह नहीं ना, अपना सवाब हज का। बीमारी के ताल्लुक से भी एक हदीस में कहा गया कि सब जो आदमी के बीमार पड़ के तंदुरुस्त हो जाए तो इतना पाक हो जाता है जैसे कि सफ़ेद चादर। दूसरी हदीस में आया जैसे उसके माँ ने उसको उसी दिन जना हो। कितने फ़ायदे बीमारी के भी हैं। तो बीमार को सब्र करना चाहिए कैसी बीमारी हो जाए। आमतौर पर ऐसा होता है कि बीमारी ज़रा लंबी हो जाए तो आदमी परेशान हो जाता है, गाली भी देता है बीमारी को और एक तरह से बद्दुआ भी करता है, अल्लाह मुझे मौत नहीं देता क्या, मैं इतना परेशान होना, मेरी बीमारी दूर कर, ये बोलने के बजाय मुझे मौत भी नहीं देता क्या, मौत आगे तो कितना अच्छा रहेगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला यतमन्नयन अहदुकुम लिज़ुहरि असाबहु फइन काना लाबुद्दु फाइलन फलयकुल اللهم إن كانت الحياة خيرا لي فأحيني وإذا كانت كان الموت خيرا لي فتوفني। परेशान है, बीमारी है, बद्दुआ नहीं करना चाहिए, अल्लाह मुझे मार दे ख़त्म कर दे। अगर ज़रूरी है, बहुत बीमारी में परेशान हो गए, क्या दुआ करना? अल्लाह ज़िंदगी मेरे वास्ते अच्छी हो तो मुझे जिंदा रख अल्लाह, और अगर मौत बेहतर हो अल्लाह मौत दे, तेरे हाथ में अल्लाह, मैं मांगता नहीं, तू तो मुझे जो चाहता कर दे अल्लाह, राजी बरजा। बीमारी में भी खुश, बीमारी में भी राजी बोलते ना वैसा, और सेहतमंद सेहत में भी वैसी। तो ऐसे होता है कि ये लोग सालों बीमार बिस्तर में बीमार पड़े रहते हैं, कोई जाके पूछता भी है तो शिकवा शिकवा बहुत करते हैं, मैं क्या गुनाह किया, अल्लाह मुझे क्यों इसी में बीमारी दिया, मैं तो नमाज भी पढ़ता था, सदका खैरात भी करता था, फिर भी मुझे बीमारी आई ना। उसको नहीं मालूम कि बीमारी भी एक नेकी है, बीमारी भी सवाब कमाने का एक ज़रिया है, उसको ख्याल नहीं करता है। तो आदमी बीमारी को बहुत बुरा कहता है, जैसा कि मैंने अभी मुसाइब का वाक़या जिक्र किया, बुखार को उन्होंने गाली दिया तो अल्लाह ने कहा तसुबिन हम्मा खला, बुखार को गाली मत दो, वो तो इंसान के गुनाहों को धोने के लिए आता है बुखार भी। ऐसे होता है कितनी बीमारियां, जो भी बीमारियां हो ठीक, उसका सब सवाब है। अब उसका एक सवाब तो बीमार को है, हम लोगों को क्या सवाब मिलेगा? बीमार हो जाता है तो आदमी मजबूर हो जाता है, ठीक से नमाज भी नहीं पढ़ सकता, कुछ भी नहीं। अल्लाह के रसूल ने खुशखबरी सुनाई, वह खुशखबरी यह है सेहत की हालत में, तंदुरुस्ती हालत में अगर कोई आदमी नेकी के काम करता था, एक मिसाल समझे, तहज्जुद पढ़ता था, तहज्जुद बीमार हो गया थी, तहज्जुद नहीं पढ़ सकता, परेशान हो गया, शुगर की बीमारी आ गई, कोई और बीमारी आ गई, क्योंकि तंदुरुस्ती के हालत में ये बंदा पढ़ता था तहज्जुद, बीमारी की वजह से तहज्जुद नहीं पढ़ता, लेकिन 10 साल नहीं पढ़ा, 10 साल की तहज्जुद का सवाब अल्लाह लिखता। सेहतमंद थे, तंदुरुस्त थे ना, तब तुम क्या करते थे? नफिल पढ़ते थे, तहज्जुद पढ़ते थे, सब नमाजें पढ़ते थे ना, और कितनी नेकी करते थे, कुरान पढ़ते थे, हर महीने एक मरतबे कुरान ख़त्म किया, 3 दिन में 5 दिन में एक मरतबे कुरान ख़त्म किया, सब नेकी करता था, बीमार पड़ गया, अब कुरान भी नहीं पढ़ सकता, तहज्जुद भी नहीं पढ़ सकता, सुन्नत नफिल भी नहीं पढ़ सकता, लेकिन उसका अकाउंट बंद नहीं होता, वो जारी रहता है। जो कुछ किया अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है मेरा बंदा जो बीमार हो गया, तंदुरुस्ती में चूँकि इबादतों में मशगूल रहता था, उसका सवाब बीमारी में लिखते जाओ, अगर से कोई नेक वो काम नहीं करता है। देखिए बीमारी कितनी बड़ी बात, एक अच्छी नेमत भी है। बस लोग ऐसे ही समझते हैं कि साहब मैं बीमार पड़ गया, तहज्जुद पढ़ने नहीं होता, कुरान नहीं पढ़ने नहीं होता, जिक्र अज़कार करने नहीं होता, उनको यह हदीस मालूम नहीं, ये हदीस उनको सुनाना चाहिए। हदीस में ऐसा है ना माशाल्लाह, तुम तो पिछले 20 साल से तहज्जुद पढ़ते हो,
और सब 10 साल से ये करते हो वो करते हो, तुम्हारा अकाउंट जारी है जी, अफसोस करने की ज़रूरत नहीं। हाँ, अल्लाह से सेहत तंदुरुस्ती मांगो, सेहत तंदुरुस्ती सवाब भी बहुत मिलते हैं, बीमारी से सवाब भी बहुत मिलता। अल्लाह ने मुख्तलिफ़ अम्बिया इकराम को मुख्तलिफ़ चीज़ों से आज़माया। एक नबी थे जिनका नाम अय्यूब अलैहिस्सलाम, सब जानते हैं सब्र करने वाले, उनका नाम ये अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र मशहूर है। कितने बड़े मालदार थे, नबी भी थे, अल्लाह ने दौलत भी दी थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह दौलत दिया था ना, पूरी दुनिया की हुकूमत दिया था ना, वैसे दूसरे अम्बिया इकराम को भी अल्लाह ताला ने दिया, नबुव्वत भी दिया, मालदारी भी बनाया, ख़ानदान भी बढ़ा, बच्चे बीवी सेहत तंदुरुस्ती सब कुछ थे। बहुत इबादत करते थे, बहुत इबादत अल्लाह की। आमतौर पर ऐसा होता है बिज़नेस ज़रा बड़ा हो गया, पैसे ज़्यादा हो गए, गर्मी के दिनों में एसी में सो गए, सब ख्याल ख़त्म, नमाज की पाबंदी भी नहीं और वो ज़िक्र अज़कार भी नहीं, आराम में आदमी गाफिल भी हो जाता है इबादत से, बीमारी में करीब होता अल्लाह से, ज़्यादा मालदारी में अल्लाह दूर हो जाता। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, देखो जी अल्लाह ताला तुमको दौलत दे, मुझे इस बात का डर है कि तुम अल्लाह को भूल जाओगे, अल्लाह का जिक्र नहीं करोगे। मालदारी को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़तरा भी बताया है। वो लोग जो मालदारी मिलने के बाद, सहूलत मिलने के बाद अल्लाह को भूल जाते हैं, उससे अल्लाह के रसूल ने पनाह भी मांगी है, अल्लाह मुझे मालदार मत बना, अल्लाह मिस्कीनों में रख अल्लाह, ऐसे कुछ दुआएं भी आपके ताल्लुक से आती हैं। तो लिहाजा आदमी जब माल ज़्यादा कमा लेता है तो अल्लाह की याद से गाफिल हो जाता है और सब बर्बादी तबाही उसके करीब आने लगती है। तो मालदारी हो कि फ़क्र व फाका हो, जो भी हो, आदमी को चाहिए कि अल्लाह को ना भूले, अल्लाह को याद रखे हमेशा। ये आदमी भी वैसे सदका खैरात करता था, हर साल उम्र को भी जाता था, हज को भी जाता था, गरीब हो गया। पहली मिसाल मैंने दी बीमारी के, सेहत की बीमारी की हालत में इबादतें छूट गई मजबूरी की वजह से, और सेहत की हालत में इबादतें थी। ये जब मालदार था, सदका खैरात मदरसों को देना, मस्जिद को देना, यतीमों को देना, सबको देते थे, लेकिन अब क्या हुआ, गरीब हो गए, व्यापार ख़त्म हो गया, कारोबार चल गया, या कुछ भी और भी हुआ, अब ना उम्र को जा सकता बेचारा, ना गरीबों को दे सकता, लेकिन इसको भी सवाब मिलेगा मैं ऐसे ही समझता हूँ। अच्छा था ना, खूब देता था ना, अब ख़त्म हो गया तो कोई बात नहीं, अल्लाह ताला तुमको इबादत देते रहेगा। हर साल उम्र का सवाब, हर 15-20 दिन में कुरान ख़त्म करते थे, वो भी देखा। इसलिए देखे कि बीमार को कितने फ़ायदे हासिल होते हैं, तो बीमारी का सवाब भी है, बीमार का सवाब भी है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बीमारी को गाली मत दो, वो तो तुम्हारे गुनाहों को धोने के लिए आई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह भी मांगी है बीमारियों से। मैंने कहा नबियों का आती ना, अय्यूब अलैहिस्सलाम को इतनी बीमारी, कितने बड़े मालदार थे जी, सब गया सब गया सब गया, कुछ भी नहीं। कितने वाकया जिक्र करते हैं, बस्ती वाले निकाल दिए उनको, तुम्हारी बीमारी लोगों को लगती जी, तुम जाओ बस्ती से बाहर, कहाँ गए क्या, बहुत लंबा लिखा है। लेकिन अल्लाह ने उनको आजमाया बीमारियों से। क्या करते थे अय्यूब अलैहिस्सलाम, ये नहीं बोले अल्लाह बीमारी दूर कर, ये नहीं बोले अन्नी मसनी दुर्रो अंतरहमराफिमीन, अल्लाह मेरी तबीयत ख़राब हो गई, मुझे बीमारी आ गया, तो राम करने वाला है ना अल्लाह, इतनी दुआ की। अल्लाह ने उनको दौलत से नवाजा, फिर जितना कर करोड़पति थे तो अरबपति बन गए, उनके घर के जितने लोग इंतकाल हुए थे अल्लाह ताला ने फिर उनसे शादियां कराई, उनके बच्चे हुए, 100 बच्चे थे तो 200 बच्चे हो गए। अल्लाह आजमाता है ना, नबियों को आजमाता है, सादा लोगों को आजमाता है, सबको आजमाता है। बीमारी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं,
दुआ मांगते थे, अल्लाह ये बीमारियाँ, इन बीमारियों से बचा, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अल बरसि वल जुज़ामी वल जुनूनी वसय्यिल अस्काम, अल्लाह मुझे ये सफ़ेद दाग की बीमारी से बचा, जुज़ामी की बीमारी, हाथ पैर के उंगलियाँ झड़ जाते ना उससे भी बचा अल्लाह, पागलपने से बचा, हर बुराई से, हर बीमारी से बचा, चार चीज़ों से अल्लाह के रसूल ने पनाह मांगी। ये नहीं कहा कि अल्लाह मुझे बुखार दे, मुझे बीमारी दे ताकि मैं और ज़्यादा सवाब हासिल करूँ, नहीं, बीमारी से बचने के लिए। और अल्लाह के रसूल ने यह भी फरमाया, अगर तुमने किसी बीमार को, लंगड़े को, लोले को, परेशान हाल को देखा तो दिल में दुआ करना, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिन मब्तला का वफ़ज़लनी अला कतीरिन मिम्मन खलक़ा तफ़दीला, अल्लाह तेरा शुक्र है अल्लाह, उसे जो बीमारी परेशानी आई ना उससे तो बचाया अल्लाह, मुझे बचाया अल्लाह। दुनिया में कितने लोग कैसे कैसे बीमार हैं, उन सबसे मुझे बचाया ना। दुआ, दुआ इतना बड़ा हथियार है कि आदमी इसका इहतमाम करेगा तो अल्लाह की तरफ से बहुत नेकियां कमाएगा। लिहाजा हमको चाहिए इन बातों का ख्याल करें, आने वाली बीमारी के लिए मेहतात होना चाहिए, जो भी इस तरह की बातें आती हैं, मास्क पहनो, सोशल डिस्टेंस का ख्याल करो, ये सब भी हमको ख्याल करना चाहिए ताकि बीमारी को दावत ना दे। अगर मालूम हुआ कि फलां की वजह से ये ओमिक्रॉन आता है, बचना चाहिए ना। अल्लाह ने कहा वला तुलकू बिअयदीकुम इला तहलुका, अपने आप को बीमारी में, हलाकत में मत डालो, बोला अल्लाह, तो उन सब का भी हमको ख्याल करना पड़ेगा। अगर ज़िंदगी बाकी रही और सब हालात ठीक रहे तो यादत बीमार को दाकर देखने का कितना सवाब है वो ज़रूर जिक्र करेंगे, कितनी दूर रहते भी जाएंगे, अरे कितना सवाब भाई, सुबह यादत करें तो शाम तक 70,000 फरिश्ते, और शाम को यादत करें तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते दुआ करते हैं। इस सिलसिले में बोलने की कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला बीमारों को तंदुरुस्ती दे, सेहत दे, शिफा दे, अल्लाह ताला हर बीमारी से हम सब बचाए, और आने वाले ओमिक्रॉन जैसी बीमारियां जो कुछ फैल रही हैं अल्लाह ताला सबको उससे बचाए, अल्लाह ताला हमारी मस्जिदों को खुला रखे और हमारे कारोबार को जारी रखे, अल्लाह ताला सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। अक़ुल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फ़िरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन, अस्तग़फ़िरुहु इन्नहु वल गफ़ूरुर रहीम।